तेबे आज 29 जुलाई सोमवार 6 जिले में प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी कर भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। तेबे जुलाई 31 तारिख बेलू पुणी एक घूर्णिबल सृष्टि हेबो। यार प्रभाव में अगस्त 3 जाए प्रबल बर्षिबो। तेबे पाणीपागर कौन रही अपडेट ताहा जानापी भिडियो शेष पर्यंत निश्चित भाव देखंतु। आम चैनल टी एपर्यंत सब्सक्राइब करनथिले एबे सब्सक्राइब कर दियंतु। पाखर थिबा बेल आइकन टी दबाई दियंतु। आगुकु मध्य पाणीपागर अपडेट खबर गुड़िक सर्वप्रथम जानापी। तेबे सोमवार 29 जुलाई सकाळ मध्य उपकूल ओडिशा समेत कोरापुट, नवरंगपुर, कलाहांडी, नुआपड़ा, बलांगीर, बरगढ़, केन्दुझर, मयूरभंज जिले में वर्षा हो पारे। तेबे परवर्ती 48 घंटा मध्य उत्तर ओडिशार समस्त जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। तेबे 31 जुलाई ठारू 16 जिले में प्रबल वर्षा हो पारे। सेपटे घूर्णिबलय प्रभाव में सारा राज्य में जारी रही वर्षा। आगामी 24 घंटे 14 जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी कर पाणीपाग विभाग। से जिलागुड़िक मयूरभंज, केन्दुझर, बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, कटक, केन्द्रापड़ा, देवगढ़, मालकानगिरी, कोरापुट और रायगढ़। आगक पाणीपागर समस्त प्रकार अपडेट खबर गुड़िक सर्वप्रथम जानापी आम चैनल सहित जोड़ी हुई रही चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन टी दबाई दियंतु। ता सहित गोटे लाइक कर दियंतु।